आपके बाइक के इंजन में से आवाज़ आना शुरू हो जाती है, जिसे मैकेनिक लोग बोलते हैं कि आपके टाइमिंग चेन ख़त्म हो चुकी है। आवाज़ कुछ इस तरीके से होती है। आज मैं आपको इंजन की आवाज़ ख़त्म करने का बहुत ही आसान फार्मूला बताऊंगा, जिसमें आपका सिर्फ 30 रुपये खर्चा आएगा और आपकी जो इंजन की आवाज़ है टिक टिक वाली, ये आपकी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। सीडी बाइक हो, चाइना बाइक हो, 125 हो, कोई मसला नहीं है। मोटर बाइक हो, आपकी टाइमिंग चेन का मसला सेम ही होता है। आपने इसमें करना क्या है वो मैं आपको तफसील के साथ बताता हूँ, प्रैक्टिकली करके आपको चेक भी कराता हूँ। ये आप खुद घर पर भी कर सकते हैं, इसमें कोई मैकेनिकी कोई लॉजिकल इसमें बात नहीं है। आपने करना क्या है, बाइक के गियर वाली साइड पे ये एक नट होता है, दूसरा नट होता है ऑयल खोलने के लिए। इस तरफ ये जो नट होता है ये आपका टाइमिंग चेन स्प्रिंग का नट होता है। 14 mm की गोटी के साथ आपने इसको ईजिली खोल लेना है। ये आप चेक करें, इस तरीके के साथ आपने इसको खोल लेना है और खोल कर आपने इसको बाहर निकाल लेना है। ये आप चेक कर लें, ये हमारा स्प्रिंग बाहर आ चुका है। इसे कहते हैं टाइमिंग चेन स्प्रिंग। ये स्प्रिंग बहुत ही ज़्यादा नरम है, इसलिए आपकी टाइमिंग चेन आवाज़ कर रही है और इसीलिए आपके इंजन में से आवाज़ आना शुरू हो चुकी है। अभी इसका जो हल है वो मैं आपको बताता हूँ। इसका हल बहुत ही आसान है। अभी आपको करना क्या है कि आपको एक न्यू टाइमिंग चेन परचेज़ करना है। आपने कौन सा करना है, आपने क्राउन लिफान कंपनी का आपने टाइमिंग चेन स्प्रिंग परचेज़ करना है। इसकी क्वालिटी अच्छी है, इसलिए आपको ये रिकमेंडेड कर रहा हूँ। ये आप चेक कर लें, ये क्राउन लिफान कंपनी का स्प्रिंग है। ये आपने हार्ड वाला लेना है, एक नरम होता है एक सख्त होता है। ये आप चेक कर लें, पहले जो इसमें लगा हुआ है वो सख्त वाला है और उर्ली साइड पे ये हार्ड वाला है। तो ये आप चेक कर लें, वो परली साइड पे नरम है, उर्ली साइड पे ये हार्ड है। उर्ली साइड पे ये न्यू स्प्रिंग है क्राउन लिफान का। तो आपने इसको लगाना है। आपने जो इसको लगाना कैसे है वो मैं आपको बताता हूँ। तो ये आप चेक कर लें, ये जो सुराख है ये आप चेक कर लें। ये थोड़ा सा कैमरा आपको जूम करके चेक कराता हूँ। इस सुराख के अंदर आपने इस तरीके के साथ लगाना है। अभी आपने लगाना कैसे है वो मैं आपको एक बार निकाल कर बाहर लगा कर चेक कराता हूँ। इसको आपने लगाना कैसे है वो मैं आपको बताता हूँ। इसके अंदर 14 mm का ये नट होता है। आपने इसको, ये आप देखें, इसको थोड़ा सा बाहर निकाल के आपको चेक करवाता हूँ। ये आप देखें, इस तरीके से आपने इसको फिक्स करना है। ये जो इसकी साइड है ये आपकी साइड ऊपर की तरफ होनी चाहिए और ये साइड इसकी नीचे होनी चाहिए। ये आप चेक कर लें, जो बंद साइड है वो आपने ऊपर करनी है, जो खुली साइड है वो आपने नीचे करनी है और इसको आपने नट के अंदर फिक्स करना है और इसको आपने इजीली टाइट कर देना है। थोड़ा सा आपने इसको हाथ की मदद से टाइट करना है इस तरीके के साथ। ये आप चेक कर लें, हाथ की मदद से थोड़ा सा आपने इसको टाइट करना है और इसके बाद जो सेटिंग होगी वो मैं आपको बताऊंगा। सिर्फ आपने इसका स्प्रिंग चेंज नहीं करना, और भी आपने इसमें एक मामूली सी सेटिंग करनी है, उससे भी आपका जो इंजन की आवाज़ है वो आपकी ख़त्म हो जाएगी। अभी इस नट को हम टाइट कर देंगे अच्छी तरीके के साथ। आपने इसको टाइट करना है ताकि इसमें से ऑयल वगैरह ना गिरे। 14 mm की गोटी के साथ आपने इसको अच्छे तरीके के साथ टाइट कर देना है। ये आप चेक कर लें, मतलब कि फुल जान मार कर आपने इसको टाइट कर देना है, ज़्यादा भी टाइट नहीं करना ताकि ये टूट नहीं जाए। तो ये देखें, इस तरीके के साथ आपने इसको फुल टाइट कर देना है। अभी आगे आपको क्या करना है ये आप चेक कर लें। ये एक दूसरा नट है जो आपके गियर लीवर के बिल्कुल साथ होता है। ये आप चेक कर लें गौर से, ये आप चेक करें। थोड़ा सा आपको जूम करके साफ़ करके चेक करवाता हूँ। ये वाला नट है, इस नट को आपने खोल लेना है, एहतियात के साथ आपने इसको खोलना है। ये आप चेक कर लें, इस तरीके के साथ नॉर्मल तरीके के साथ आपने इसको खोल लेना है। ये देखें, ये हमारा नट खुल चुका है। इसमें आपने सिर्फ एयर निकालनी है। एयर आपने इसमें से कैसे निकालनी है वो भी मैं आपको निकाल कर चेक कराता हूँ। यहाँ पर यह देखें, आप यहाँ पर आपने बाइक को स्टार्ट कर लेना है। हल्की से आपने बाइक को स्टार्ट कर लेना है ताकि इसकी जो एयर है वो आपकी बाहर आ जाए। आपका थोड़ा बहुत ऑयल भी बाहर आएगा, पर आपने थोड़ी देर इसको स्टार्ट करके एक आपने इसको झटका देना है। ये आप देखें, इस तरीके के साथ आपने इसको हल्का सा एक झटका देना है। अंगूठा मैंने यहाँ पे रखा हुआ है, तो अंगूठे के साथ आपको हल्का सा झटका देना है। ये आप देखें, इस तरीके के साथ आपने इसको हल्का सा झटका देना है, यानी थोड़ा सा ऑयल आपका बाहर आए। ये आप देखें, और उसके बाद बाइक को आपने बंद कर देना है। ये देखें, अब यहाँ पे मैंने हाथ रखा हुआ है। अभी हम इस बाइक को बंद कर देते हैं। चोक की मदद से मैंने इसको बंद कर दिया है और ये रहा इसका सुराख। आपको थोड़ा जूम करके वाज़ह करके चेक करवाता हूँ। ये इसका सुराख है जहाँ से ये ऑयल बाहर आ रहा है। यहाँ से हमने एयर निकालनी है ताकि जो टाइमिंग चेन की एयर है वो आपकी बाहर आ जाए और उसके बाद इस नट को हम वापस टाइट कर देंगे। और उसके बाद अभी आपको इस इंजन की मैं आवाज़ भी चेक करवाता हूँ कि पहले जो इसमें बहुत ही ज़्यादा आवाज़ थी वो अभी इसकी बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगी। और इस नट को आपने अच्छे तरीके के साथ टाइट कर देना है। ये आप चेक कर लें, इस तरीके के साथ आपने इसको फुल टाइट कर देना है। और चलिए अभी आपको इसकी आवाज़ चेक करवाता हूँ। बहुत से मैकेनिक बोलते हैं कि भाई अभी आपकी टाइमिंग चेन बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, अभी आपकी बाइक के ऊपर 800-1000 रुपये खर्चा होगा। अगर आपके पास गुंजाइश है तो आप कर लें।
अगर आपके पास गुंजाइश नहीं है तो ये आप जुगाड़ लगाकर 6 से 7 महीने आप इजीली निकाल सकते हैं। चलिए बाइक को चेक करते हैं। जैसे कि आपने वीडियो के शुरू में सुना था, इस इंजन में बहुत ही ज़्यादा आवाज़ थी। अभी इसकी आवाज़ आप चेक कर लें, इसकी आवाज़ अब बिल्कुल साइलेंट हो चुकी है। यानी इंजन में जो शर की आवाज़ थी वो इसकी बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।